अरे बहुआ ये क्या बना रहे हो? अरे मोटे दिखता जा, मैं मिट्टी के फर्जी अंडे बना रहा हूँ। चंपा को बेवकूफ बनाऊंगा आज मैं। चलो बहुत सारे बना लेता हूँ। चलो इन्हें अब आग पर सेक देता हूँ जिससे ओरिजिनल दिखाई दे। चलो पक्के हो गए ये तो। चल मोटे इन पर एक अच्छा सा कलर कर देते हैं जिससे चंपा पहचान ना पाए कि ये अंडा ओरिजिनल है या लोकल। अरे मोटे ये अंडा तो एकदम ओरिजिनल दिखाई दे रहा। हाँ बाबू भाई सही कह रहे हो। बाबू भाई अंडे घर पर देख कर ले जाना, अगर चंपा को पता पड़ गया तो तुम्हारे सर पर फोड़ देगी। तब तक गाइस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में अपने दोस्त का नाम ही बता दो। अरे बाबू तूने अंडे लाने में इतना टाइम क्यों लगा दिया? अरे चंपा तो अंडे को बनाने जा रही है। अरे नहीं चंपा तू इस वाले अंडे को बना ले। पार्ट 2 के लिए कमेंट करो।